गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। देश विदेश केतोड़े गुरुत्वपूर्ण और मजेदार खबर को नहीं मु रूपक पुणी थे आपन समस्त को स्वागत करुच्ची आम चैनल ओडिशा प्राइड। तो फ्रेंड्स सबुदिन परी आज सकाल बहुत गुड़ाए गुरुत्वपूर्ण खबर अच्छी आपर जाना भाया खबर एणु सबुदिन परी आप समस्त को सही गोटे अनुरोध करी टिके समय दे वीडियो को शेष पर्यटन देखूँ कारण आज सकाल देश विदेश प्रति खबर अपडेट बास आग को वीडियो किसी मिनिट मध्य आपने जानवा पाइबे जहाद्वारा कि आज सकाल प्रति खबर संपर्क में आपण मैंने निज अपडेट रही पारे। ए पर्यटन जब वीडियो को लाइक करना समस्त निज आड़ गोटे गोटे लाइक करने सहित वीडियो भल लगे अन्य संगे शेयर करने आदौ भूलिए ना। चैनल जब नुआ आसती आम चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को प्रेस कर दिंतु आम प्रति वीडियो अपडेट प्रथमे पाइबापी। तो चलते फ्रेंड्स डेरी करबानी आज वीडियो को फटाफट आरंभ करवा। आसुची बड़ खबर एणिकी बजार में मिल कोरोना औषध अनुमति देला डीसीजीआई। एणिकी बजार में उपलब्ध हो कोरोना औषध साधारण बिक्री पाई अनुमति देला डीसीजीआई। केतेक शर्त सह फेविपिराविर टैबलेट पाई अनुमति मिली ता सहित रेमडेसिविर इंजेक्शन बिक्री को मध्य अनुमति मिली। औषध बिक्री पूर्व प्रेस्क्रिप्शन फोटोकॉपी रखा जरूरी बोली कहुई। तेरे स्वास्थ्य विशेषज्ञ प्रेस्क्रिप्शन थिले किणी पारिबे औषध। अन्य पक्षरे रोगी किंबा संपर्कियों परिचय पत्र और ग्राहकों बासस्थान प्रमाणपत्र मध्य रखा जरूरी। केवल स्वास्थ्य केन्द्र मानक ही बिक्री हेबो रेमडेसिविर इंजेक्शन। उड़ंता विमान रे वीडियो उठाइबा मना। तेबे डीसीजीए कड़ा निर्देश उल्लंघन कले 2 सप्ताह विमान यात्रा हेबो निलंबित। विमान यात्रा समय वीडियो किंबा फोटो उठाइले हेबो कार्यानुष्ठान। एने आज डीसीजीए कड़ा निर्देशनामा जारी करिसेंती। एणिकी विमान भितरे कौनसी यात्री वीडियो किंबा फोटो उठाइले सही रूट रे संपृक्त यात्री विमान यात्रा को 2 सप्ताह पाई निलंबित करा जिवो। विमान एयरक्राफ्ट नियम 1937 एक्ट 13 उल्लंघन नहीं कार्यानुष्ठान नियाजिबो। तेबे एही नियम केवल विमान आकाश रे उड़ुथबा बेले लागू हेबो। विमान एयरपोर्ट रे लैंड करिबा परे एही नियम को लागू हेबो नाही। तेबे चलित सप्ताह रे बॉलीवुड अभिनेत्री कंगना रनावत चंडीगढ़ रु मुंबई आसुथिबा बेले विमान रे प्रतिक्रिया नेबाकू 2 जन सांबादिकଙ୍କ मध्य रे धस्ताधस्ती होइतिबार देखिबाकू मिलिथिला। एपरिकी विमान भितरे थिबा यात्री माने मध्य निज फोन रे फोटो उठाउथिबार देखिबाकू मिलिछि। तेबे एही घटना सामना को आसीबा परे कड़ा आभिमुख्य ग्रहण करिसेंती डीजीसीए। छाड़ीगला मंच उड़ीगला सागुणा। तेबे यात्रा जगतर सुपरस्टार महेंद्र दास परलोक। यात्रा जगतर अद्वितीय अभिनेता महेंद्र दास और भिकु सेन परलोक होइछि। तेबे मृत्यु बेलकू तांकू मात्र 55 वर्ष होइथिला। हृदघात रे से प्राण हराइछंती। चलित वर्ष से पार्वती गणनाट्य रे अभिनय करिबा पई अनुबंधित होइथिले। तेबे कोरोना पई रिहर्सल मध्ये आरंभ होई पारि नथिला। तेबे सागुणा बसिछि डेणा मेलाई नाटक रे भिकु सेट चरित्र रे अभिनय करी से खाली यात्रा दुनिया काहींकी ओडिशार घरे घरे परिचित होई पारिथिले। तेबे कलिंग गणनाट्य रे बेस वर्ष वर्ष धरी काम करिथिले महेंद्र। तेबे 30 वर्षर एही यात्रा रे आज तांकर पूर्णछेद पड़िछि। तेणु आपण मानक मध्यरु केते जन सागुणा बसिछि डेणा मेलाई यात्रा बा ऑपरेटी को देखिछंती दया करी कमेंट करिया पई अनुरोध। आज नीट परीक्षा। तेबे राज्यर 7टी जिला और 7टी सहर रे परीक्षा हेबो अनुष्ठित। भुवनेश्वर 31टी केन्द्र रे परीक्षा देबे छात्र छात्री। तेबे आज मेडिकल पाठ्यक्रम रे नामलेखा पाई हेबो नीट परीक्षा। तेबे राज्यर 7टी जिल्लार एवं 7टी सहर रे एही परीक्षा हेबो। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी गाइडलाइन अनुसार समस्त व्यवस्था करा जाइछि बोली सूचना दैछंती स्वास्थ्य विभाग अतिरिक्त मुख्य शासन सचिव प्रदीप्त कुमार महापात्र। तेबे संपृक्त जिलापाल और म्युनिसिपल कमिशनर एने समस्त व्यवस्था करिथिबा बेले छात्र छात्री माननको कोविड भय बिना परीक्षा देबाकुरे कहा जाइछि। तेबे भुवनेश्वर रे सर्वाधिक 31टी परीक्षा केन्द्र रे प्राय 15,688 जन छात्र छात्री परीक्षा देबे। आसुची आउ एक आश्चर्यजनक मात्र बहुत बड़ खबर। उत्तर कोरिया रे कोरोना रोगी को देखिला मात्रे गुली करने को निर्देश। तेबे कोरोना भूताणुर संक्रमण रोकवा लगी उत्तर कोरिया प्रशासन विशेष करी चीन रो आसुथिबा आगंतुक माननकु देखिला मात्रे गुली करदेबा को निर्देश जारी करिसंती। तेबे दक्षिण कोरिया रे थिबा जने अमेरिकीय सामरिक अधिकारी रॉबर्ट अब्राहम ठारू एपरि चांचल्यकर सूचना मिली। उत्तर कोरियार भुसुड़ी पड़िथिबा स्वास्थ्य सेवा कौनसी प्रकार संक्रमणर मुकाबिला करने को असमर्थ। तेबे अपरपक्षे चीन रु उत्पत्ति यही महामारी गोटे भी मामला एजाए घनिष्ठ पड़ोशी उत्तर कोरिया रे देखा जाई नहीं। तेबे गत जनवरी रु किम जोंग सरकार चीन सह रहितिबा सीमा को बंद कर देथिबारु देशवासी एभली आश्वस्ति अछंती। तेबे एभली सीमा बंद जोगु देश को विभिन्न सामग्रीर चोरा कारबार मध्य बढ़ी जाइछि जेउथिरे कि अधिकारी माने हस्तक्षेप करने को बाध्य होइचंती। एभली स्थिति रे देशर सेनाबाहिनी को कोरोना संक्रमण रोकिबा पई दायित्व दिया जाइछि। तेणु
तेणु अनटन संतुलित उत्तर कोरियार अन्य कौनसी विकल्प व्यवस्था ग्रहण करने अपेक्षा चीन रो आसुथिबा आगंतुक मानक संदिग्ध कोरोना केन्द्र विचारी सेमानंकु देखिला मात्रे गुली करने को निर्देश करिथिबार स्पष्ट होईछि। तेबे ए नै आपण मानकर कोन सबु प्रतिक्रिया रहिबो दयाकरी कमेंट बॉक्स रे जणाया पई अनुरोध। आसुची आउ एक बड़ खबर सरकारंक दशहरा पूजा गाइडलाइन विरोध रे हाईकोर्ट रे मामला। तेबे दशहरा पूजा पाई सरकारंक गाइडलाइन विरोध रे मामला पहुंची हाईकोर्ट रे। तेबे कोविड गाइडलाइन अनुसार विभिन्न कटकणा उपरे कौनसी विरोधाभास नथिले भी पूजा विधि को नहीं लागिथिबा दुईटी कटकणा विरोध रे बालू बजार पूजा कमिटी हाईकोर्ट को द्वारस्थ होईछि। तेबे मूर्तिर उच्चता 4 फुट रु अधिक हेबा नाही बोली सरकार गाइडलाइन जारी करिथिबा बेले मंडप को 3 पटु परदारे आवृत करिबा एवं गोटिए पटे एभली खोला रहिबो जे सेथिरे सर्वसाधारण दर्शन संभव हेबा नाही बोली उल्लेख करा जिबा निष्पत्ति रे विरोध रे मामला रुजु करा जाईछि। तबे एहा सहित चेचिस और ट्रैक्टर रे मूर्ति को भसाणी पाई मध्य नहीं अध घंटा भितरे विसर्जन शेष करने को अनुमति देवा को हाईकोर्ट रे आवेदन करा जाईछि। तेबे एही मामलार शुणाणी आसंता मंगलवार हेबाकु थिबा बेले एही मामलारे अनेक पूजा कमिटी आसंता सोमवार पक्षभुक्त हेबाकु जाउतबार सूचना मिलिछि। कोविड कटकणा कड़ाकड़ी एणिकी अमान्य को निस्तार नहीं सावधान हो जातु कारण एणिकी कोविड गाइडलाइन उल्लंघन कले कड़ा कार्यानुष्ठान ग्रहण करा जिवो। से दोकानी हुंतु बा साधारण लोक जेउटी नियम उल्लंघन करुथुबार नजर को आसीबे सेही स्थान रे तांको ठारू जरिमाना आदाय करा जिवो। तेबे पुलिस सेवा भवन रे पुलिस कमिशनर सुधांशु षडंगी अध्यक्षतार अनुष्ठित बैठक रे आज एपरि निष्पत्ति निया जाईछि। तेबे भुवनेश्वर कमिशनरेट पुलिस अंचल रे थिबा 6टी जोन रे 24टी संवेदनशील जगह चिन्हट करा जाईछि। सेठारे तीक्ष्ण नजर रखाजिबो। एहार परिचालना पाई 3 जन डीसीपी और 24 जन अन्य अधिकारी को मध्य दायित्व दिया जाईछि। तेबे 14टी सेक्शन फोर्स को नहीं गठित ही टीम आज गोटे दिन में 724 जनक ठारू 78,222 टंकार आदाय करिछि। सेति मध्ये 222 जन दोकानी और 502 जन साधारण लोक थिबार जणा जाईछि। सुफल देउछि कोवाक्सिन जीवजंतुंक शरीर रे परीक्षण परे गवेषक आश्वस्त। तेबे कोरोना विरोध रे भल फल देउछि देशी टीका इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च बा आईसीएमआर एवं भारत बायोटेक द्वारा प्रस्तुत कोवाक्सिन टीका जीवजंतुंक शरीर रे परीक्षण हेबा परे भल फलाफल मिलिछि। मांकड़ जातीय प्राणी देह रे एही टीकार प्रथम पर्याय परीक्षण करा जाईछि। तेबे 20टी मांकड़ को 4टी ग्रुप रे भाग करी एही टीका दिया जाइथिला। शेष में देखा मिली सुफल। तेणु यह निश्चित भाव में आम भारतवासी एक आश्वस्ति खबर आनी आसुची आज शेष और बड़ खबर ड्रग्स नेउचंती सारा और राकुल जांच पाई समन पठाई पारे एनसीबी। तेबे बॉलीवुड अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत मृत्यु मामला को नहीं दिन को दिन नुआ नुआ मोड़ आसबार लगी। तदंतरे सुशांत ड्रग्स नेउथिबा कथा सामना को आसिबा परे तांको ड्रग्स देउथिबा एवं ड्रग्स कारबार करुथुबा अभियोग रे अभिनेत्री रिया और तांको भाई सौविंग को गिरफ्त कर सारी नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो बा एनसीबी। एबे रियांको परे ड्रग्स नेबा मामला रे अभिनेत्री सारा और राकुल को मध्य एनसीबी प्रश्न सामना करने को पड़ी पारे बोली जना पड़ी। रिया को पचरा उचरा करा जाउथबा बेले से एनसीबी को अभिनेत्री सारा अली खान राकुल प्रीत सिंह डिजाइनर सीमेन खंबटा सुशांत का बंधु तथा पूर्वतन मैनेजर रोहिणी अयर एवं चलचित्र निर्माता मुकेश छाबरा मध्य ड्रग्स नेउथिबा कथा स्वीकार करिसंती। बास होता फ्रेंड्स सकाल सकाल देश विदेश केते गुरुत्वपूर्ण खबर आपण जाना भाया खबर आशा करुच्ची निश्चित आज भिडियो आपको भल लगी पसंद आसो। एपर्यंत जब वीडियो को लाइक करना समस्ते निज आड़ गोटे गोटे लाइक करने सहित वीडियो को अन्य संगे शेयर करने आदौ भूलें ना। हाँ फ्रेंड्स चैनल जब नुआ आसना एवं आम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर बेल आइकन को प्रेस कर दिंतु आम प्रति वीडियो अपडेट प्रथमे पाइबापी। तो फ्रेंड्स काली पुणी ठीक यही समय देश विदेश आउ केतेक नुआ नुआ खबर सह आपण देखा से विदाय दिंतु। धन्यवाद।